बारहा मैंने एक चीज कही है कि मुर्गे जो है पूरे पाकिस्तान में सबके अच्छे, जो भी शौकीन मुर्गा रखता है अपनी तरफ से वो अच्छा ही रखता है, बुरा मुर्गा कोई नहीं रखता। बस जो मेहनत होती है, जो जुनून होता है, वो किसी किसी के पास होता है। मेहनत भी करता हूँ, जुनून भी आज भी एक यंगस्टर 14 साल वाले लड़के की तरह का है। तो मेहनत भी कर रहे हैं, जुनून भी है, आगे आपकी जो दुआएं, मैंने पहले